हाय गाइस, अंडा पिंपल्स की और एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग अगैरो रीलोडेड, जो कि एक ब्लूटूथ स्पीकर है, उसकी अनबॉक्सिंग एंड फुल रिव्यू देखने वाले हैं। अगैरो एक इंडियन ब्रांड है जो कि काफ़ी सारे कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स जैसे कि स्पीकर्स, फुट मसाजर्स और इनफैक्ट टोस्टर्स भी बनाते हैं। एंड ये स्पीकर्स, जिसके नाम है अगैरो रीलोडेड, उनकी लाइनअप की वन ऑफ द बेस्ट ब्लूटूथ स्पीकर्स में से एक है। वैसे मैं एक टेक एंड फैशन यूट्यूबर हूँ जो कि ना ही गैजेट्स बल्कि काफ़ी इंटरेस्टिंग फैशन एक्सेसरीज लाइक वॉचेस, शूज़ एक्सेट्रा पे हमेशा की तरह पूरी अनबायस्ड रिव्यूज़ बनाता हूँ। तो अगर आपको मेरी कंटेंट पसंद आती है एंड आपको एक ऑनेस्ट यूट्यूबर को सपोर्ट करना है तो आप मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब बॉक्स की तरफ देखें तो आपको इसकी थोड़ी बहुत डिटेल्स या फीचर्स देखने मिल जाती है, जैसे कि इसमें 10 वॉट आउटपुट, 14 आवर्स बैटरी लाइफ, IPX7 वाटरप्रूफ रेटिंग एक्सेट्रा देखने मिल जाती है। तो हम लोग इन सब फीचर्स की डिटेल में टेस्टिंग करके देखने वाले हैं, सो वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखिएगा। बॉक्स के साइड में देखें तो आपको इसकी स्पेसिफिकेशंस मिल जाती है। इसमें 2500 mAh की बैटरी दी गई है और इसकी MRP ऑल्दो ₹4999 है, ये आपका अमेजोन पे 2 से 2500 रुपये तक में मिल जाएगी। अब फटाफट से इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। बॉक्स के अंदर सबसे पहले आपको ये स्पीकर्स मिल जाएंगे, फिर अंदर में ये इंस्ट्रक्शन मैनुअल्स दी गई है और एक चार्जिंग केबल और USB ऑक्स केबल दी गई है। स्पीकर को अनरैप करके देखें और अब इसकी फर्स्ट इंप्रेशंस की बात करें तो ये देखने में बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लगती है। आजकल सारे कंपनी डिज़ाइन को बहुत अच्छा बनाते हैं। ये स्पीकर्स के दोनों एंड में पैसिव रेडिएटर्स दिए गए हैं, तो जब बेस हिट करेगी तो ये रेडिएटर्स वाइब्रेट करते हैं। ये पूरे स्पीकर्स एक गुड क्वालिटी फैब्रिक से कवर्ड है जो कि इसे काफ़ी स्टर्डी लुक देती है। स्पीकर के सामने में ये रबराइज्ड फिनिश दी गई है, जहाँ से आपको इसे सारे बटन या कंट्रोल देखने मिल जाएंगे। फ्लैप को ओपन करें तो यहाँ आपको एक ऑक्स इनपुट और USB चार्जिंग पोर्ट देखने मिल जाएगी। ओवरऑल ये स्पीकर की बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया दी गई है। अब इसे ऑन कर लेते हैं एंड कुछ म्यूजिक सैंपल्स सुनकर देखते हैं। ये पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करें तो ये स्पीकर्स ऑन हो जाएगी। अब हम इसे फ़ोन से कनेक्ट कर देते हैं। अब एक सॉन्ग प्ले करके देखते हैं। So I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your heart temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. जैसा कि आपने देखा और सुना होगा, इसकी साउंड काफ़ी लाउड एंड क्लियर थी। आप लोगों को पता नहीं चल रहा होगा, बट ये इतनी लाउड थी कि फुल वॉल्यूम पर इसकी साउंड दूसरे रूम तक पूरी लाउड एंड क्लियर सुनाई देती है। ये दोनों तरफ जो बेस रेडिएटर्स दिए गए हैं वो वाइब्रेट करते हैं, जो इसे एक बहुत ही ज़्यादा मस्त लुक देती है। बेस काफ़ी टाइट एंड पंची है एंड एक थम्पिंग साउंड एक्सपीरियंस प्रोवाइड करती है, जो कि इस साइज़ और प्राइस के स्पीकर्स के लिए बहुत ही अच्छी बात है। इसकी वोकल्स भी काफ़ी क्लियर थी, तो मूवीज़ ये सब देखने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। ट्रेबल कहीं ना कहीं थोड़ी सी कम लगी मेरे को, बट फॉर द प्राइस वी रियली कैन नॉट कंप्लेन अ लॉट। ओवरऑल साउंड क्वालिटी प्राइस के हिसाब से लाउड एंड अच्छी थी एंड आप इसे काफ़ी इन्जॉय करने वाले हैं। ये स्पीकर्स IPX7 वाटरप्रूफ भी हैं, तो चलो उसकी भी टेस्ट कर ही लेते हैं। जी हाँ, आपने सही सुना, हम इस स्पीकर्स पे पानी डालने वाले हैं और देखेंगे कि ये सर्वाइव करते हैं या नहीं। तो चलिए सबसे पहले इसमें म्यूज़िक प्ले कर देते हैं एंड अब इस पर पानी डालते हैं। Even when you're out of focus, I will be the light in your life, you'll see it clear.
जैसा कि आपने देखा ही होगा, ये स्पीकर्स पे हमने इतनी ज़्यादा पानी डाली, डायरेक्ट बेस रेडिएटर्स पे भी पानी डाली, फिर भी स्पीकर्स में कोई प्रॉब्लम नहीं दिखाई दी। तो येस, वी कैन कंफर्म दैट ये स्पीकर्स बिल्कुल ही वाटरप्रूफ हैं। अब इसकी बैटरी लाइफ की बात करें तो ये अराउंड 14 आवर्स क्लेम करते हैं एंड मेरी टेस्टिंग में अराउंड 10 to 12 आवर्स ईजिली मिल रही थी। तो येस, बैटरी लाइफ वोंट बी अ प्रॉब्लम ऑन दिस वन। इसमें एक माइक भी दी हुई है, तो मैंने जब इसे कॉल्स लिया तो कॉल क्वालिटी बिल्कुल ठीक ठाक थी एंड मेरे को कोई भी तरह की प्रॉब्लम्स नहीं हुई। अब इस स्पीकर्स की कॉन्स की बात करते हैं। नंबर 1, इसमें जो वॉल्यूम कंट्रोल्स है ना, उसमें मेमोरी फंक्शन नहीं है। उसका ये मतलब है कि आप फॉर एग्जांपल इस स्पीकर्स को साउंड फुल वॉल्यूम पे करके रखते हैं, देन आप इस स्पीकर्स को रिस्टार्ट कर देते हैं तो इसकी वॉल्यूम लेवल फिर से नॉर्मल पे चली जाएगी एंड आपको फिर से फुल करनी पड़ेगी। ये चीज़ मेरे को थोड़ी सी इनकन्वीनियंट लगी। नंबर 2, इसकी साउंड पूरी 100% वॉल्यूम पे थोड़ी सी डिस्टॉर्ट करती है, लाइक एकदम नेग्लिजिबल है, बट हाँ, मेंशन तो करना था। नंबर 3 एंड लास्टली, इसी ओवरऑल साउंड की क्लैरिटी थोड़ी और बेटर हो सकती थी, बट ये प्राइस पॉइंट के हिसाब से काफ़ी सही है। मेरे को बहुत पसंद आई एंड काफ़ी इंजॉयबल साउंड है। बस इसके अलावा मेरे को इसमें किसी भी तरह की कोई भी कॉन नज़र नहीं आई। अब रेटिंग दे तो फॉर बिल्ड क्वालिटी आई विल गिव इट 9 out of 10। फॉर फीचर्स लाइक IPX रेटिंग, बैटरी लाइफ एक्सेट्रा, आई विल गिव इट 9 out of 10 अगेन। फॉर साउंड क्वालिटी इन बेस डिपार्टमेंट आई विल गिव इट 9 out of 10। For treble and mid-range, I'll give it 8 out of 10, and in loudness, I'll give it 10 out of 10. इसकी ओवरऑल रेटिंग होती है 9 out of 10। जैसा कि मैंने आपको पहले अपने वीडियोस में बताया हुआ है, अगर मैं किसी भी प्रोडक्ट को 8 से ऊपर की रेटिंग दे रहा हूँ, आप उसे डेफिनेटली खरीद सकते हो एंड यू विल नॉट बी डिसअपॉइंटेड एट ऑल। अब कंक्लूजन दे तो लेट्स एक्सेप्ट द फैक्ट, JBL, बोस और सोनी के स्पीकर्स ऑल्दो अच्छे होते हैं, वो बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं। वहीं पे ये एगारो रीलोडेड स्पीकर्स सिर्फ 2000 में ना ही उन ब्रांड जैसे फीचर्स और बिल्ड क्वालिटी दे रही है, बल्कि एक बहुत ही अच्छी साउंड क्वालिटी भी प्रोवाइड कर रही है। तो येस, आई विल डेफिनेटली रिकमेंड यू टू परचेज दी स्पीकर्स अगर आपकी बजट 2000 से 2500 के अंदर है एंड आपको एक वेल बिल्ड, कॉम्पैक्ट एंड कम्प्लीटली वाटरप्रूफ स्पीकर्स चाहिए जो कि काफ़ी लाउड एंड अच्छा भी साउंड करते हैं। तो बस गाइस, आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको कोई भी क्वेश्चंस हैं तो उसे ज़रूर से कमेंट सेक्शन में पूछें एंड आई विल ट्राई माय बेस्ट टू आंसर देम। ये मेरी अनबायस्ड वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। थैंक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग अनरैप्ड इम्पल्स।